नमस्कार, आप देख रहे हैं ईस्टर्न स्काई मीडिया समाचार बुलेटिन के साथ मैं हूं स्वाति ढल। नई दिल्ली में शनिवार को अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री नाबम तुकी के नेतृत्व में अरुणाचल विजन 2030 पर चर्चा के लिए बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में अरुणाचल विजन 2030 को ध्यान में रखते हुए एक रोड मैप तैयार किया गया और प्रदेश के विकास पर चर्चा की गई। अरुणाचल विजन 2030 के लिए विशेष तौर पर पनबिजली, बागवानी, इको टूरिज्म और निवेश पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा। बैठक के बाद मुख्यमंत्री नाबम तुकी सहित सभी सदस्यों ने अरुणाचल विजन 2030 पर अपने अपने विचार साझा किए। बैठक में योजना आयोग के पूर्व सदस्य बीके चतुर्वेदी, सौमित्रा चौधरी और अरुणाचल प्रदेश के पूर्व राज्यपाल जे सिंह सहित कई बड़ी हस्तियां मौजूद थी। विजन डॉक्यूमेंट 2030 वी आर इनिशिएटिंग दिस फॉर द फ्यूचर डेवलपमेंट ऑफ नॉर्थ ईस्टर्न रीजन पार्टिकुलरली अरुणाचल प्रदेश बिकॉज वी हैव लॉट ऑफ activities to do in Arunachal Pradesh. We have lot of potentials and not many things to do for the future development. Therefore, we are starting this preparation document from today. We are getting lot of supports. We are expecting more supports from the expertise, and we are having most dynamic and those experienced persons are involving here for guide to support. Firstly, Arunachal is a very strategically located state of our country. It's a very important state because it borders with China, 1,000 kilometers. It borders with Bhutan and Myanmar. Besides that, it's the link between us and the Southeast Asia. So, really speaking, its importance is increased when we look at opening the borders towards our east and the policies the government has got to build more effective relationship with our Southeast Asian neighbors. Also, I visualize there are a lot of potential within our state because it's gifted by God with various climatic zones. And each climatic zone has its own special characteristics and advantages for the people. So as I always maintained, Arunachal is a land of great potential and opportunity, and the people of Arunachal are blessed to be sitting on a gold mine. They have to do that little effort to discover the fortune that is there, and they will be perhaps in times to come with a kind of vision that the state's leadership is displaying, a most prosperous state of our country and the people with the highest GDP per capita income. I endorse all the views of other members of the steering committee who has told you that Arunachal is sitting on a confluence. Arunachal has nature's bounty. Arunachal has a small population and the nature's bounty has been barely touched. So there is an enormous amount of scope. I think the young people of Arunachal also have aspirations. So I think what the vision document is really going to try to do is to see how the Arunachal society at large would be able to maximize their gains from whatever nature has given them, from the strategic location that they have got, and the fact that it enjoys the goodwill of the country. What maximum can we do in a period of 15 years? Obviously, the time is a limit, and there's no point trying to shoot for the moon, but certainly not also an issue of shooting so low that you're going to overachieve it. So you have to have some reasonable degree of challenge. And if you look at smaller states in our country, even in our country and across the world, small states have done well. I don't want to give you examples from outside this country, but let's take Goa. Goa is a very small state. And Goa actually is the richest state in terms of per capita income in the country. Goa has done very well. Goa is not Delhi or Bombay, but Goa has done well out of tourism primarily. I'm not saying the same may be possible for Arunachal Pradesh, but a lot can be done. As everybody has emphasized, the population is small, demographics are changing, young people who want to have a different kind of a life. And I think all that is possible to deliver, provided you have a well-constructed plan, which sort of recognizes the constraints and strengthens them and
anticipates problems which may come up tomorrow and works it out. And the rest, I think everybody else has spoken about the possibilities of the Southeast Asian trade, of many other things. They don't want to go into that. अरुणाचल प्रदेश के शिक्षा मंत्री तापंग तालो पर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगे हैं। ऑल पापुम पारे डिस्ट्रिक्ट स्टूडेंट यूनियन ने इस मामले में शिक्षा मंत्री के इस्तीफे की मांग की है और एसआईटी से मामले की जांच कराने का अनुरोध किया है। ऑल पापुम पारे डिस्ट्रिक्ट स्टूडेंट यूनियन ने आरोप लगाया है कि शिक्षा विभाग प्रदेश में बनने वाले शैक्षिक संस्थाओं के लिए मिले फंड का 10% हिस्सा कमीशन के रूप में रखता है। इसका खुलासा दोईमुख में बन रहे गवर्नमेंट कॉलेज के निर्माण को लेकर सामने आए एक स्टिंग ऑपरेशन के जरिए हुआ है। यूनियन ने आरोप लगाया है कि स्टिंग में शिक्षा विभाग के अधिकारी 12.5 करोड़ वाली परियोजना के निर्माण के लिए 10% कमीशन की मांग करते नजर आ रहे हैं। वहीं इस आरोप के बाद विभाग ने सफाई दी है कि ये परियोजना 2 करोड़ की है और विभाग की तरफ से किसी तरह की रिश्वत नहीं मांगी गई है। वहीं स्टिंग सामने आने के बाद शिक्षा विभाग से जुड़े 4 लोगों की गिरफ्तारी भी हुई थी। साथ ही शिक्षा मंत्री और उनके ओएसडी के खिलाफ एक एडिशनल एफआईआर भी दर्ज की गई थी। गिरफ्तार किए गए लोगों में दुबी इतेलोलेन, बिम्पी रिद्दी, तोरी गादी और तामे आकिन शामिल हैं। यूनियन के प्रेसिडेंट तेली दुली कामदीर ने इस मामले में पुलिस विभाग की कार्रवाई पर भी सवाल खड़े कर दिए हैं। उन्होंने कहा है कि पुलिस की तरफ से तथ्यों को छिपाने की कोशिश की जा रही है और उन्होंने अभी तक शिक्षा मंत्री और ओएसडी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की है। कामदीन ने आरोप लगाया है कि गिरफ्तार की गई दुबी इते शिक्षा मंत्री की तरफ से ही कॉन्ट्रैक्टर से पैसे लेने गई थी। उन्होंने कहा कि आरोपी दुबी इते खुद को शिक्षा मंत्री के रिश्तेदार होने का दावा कर रही है। ऐसे में तालो और दुबी इते के रिश्ते की भी जांच होनी चाहिए। यूनियन ने मांग की है कि तालो नैतिकता के आधार पर इस्तीफा दे और जल्द से जल्द सभी आरोपियों की गिरफ्तारी की जाए। कामदीन ने चेतावनी देते हुए कहा कि अगर इस मामले में सरकार की तरफ से कोई कदम नहीं उठाया जाता तो वो 4 अप्रैल को आईजी पार्क में रैली निकालेंगे। श्रीमती दुबी एटे हु वॉज द क्लोज फैमिली रिलेटिव्स ऑफ श्री तापंग तालो एजुकेशन मिनिस्टर हैज बीन इंडोर्स्ड बाय द एजुकेशन मिनिस्टर हिमसेल्फ फॉर कलेक्टिंग 10% ऑफ हिज शेयर फ्रॉम द कॉन्ट्रैक्टर्स और बिजनेसमैन अगेंस्ट द वर्क्स सैंक्शन इन द एजुकेशन डिपार्टमेंट। It might not be only in the case of Doimukh Government College. As per the voice recording, Dubey Ete, who was arrested had red-handed with case amount of ₹3 lakhs on 10th March 2015, received on behalf of Education Minister Sri Tapang Talo, in which she claims that she was receiving the amount on behalf of Education Minister as 50% advance amount of 10% of the sanction amount for construction of boundary wall at Government College Doimukh. So here the issue is not only about the 12.5 crore rupees or 2 crores which was sanctioned under SPA, but our issue is that it is about the fixation of 10%. Maybe it's prevail in all the department of Arunachal Pradesh. Maybe it is prevail in PWD, RWD, PHE, UD, every department. And I think there is a different percentages has been fixed in different departments and every departments. The issue is about the corruption. The issue is about the black money. The issue is about the relationship between the arrested person, Srimati Dubey Lolen Ete. One thing, on the other hand, we are failed to understand that why the police department yet to act on the additional FIR lodged against OSD to Education Minister, Sri Dr. Ranjan, and the Education Minister, Sri Tapang Talo. So, our demands to the state governments are that immediate dropping of Sri Tapang Talo from the education minister and should not re-induct him in the councils of ministers so that impartial inquiry into the case may conduct. Number one demand. Number two, the case should be handover to SIT for independent and impartial inquiry. And number three, immediate arrest of the culprit if the state government fails to address our demand
within the stipulated time, which was given on 23rd of this month, we will conduct peaceful rally against the state government to fulfill our demands. त्रिपुरा में मुख्य विपक्षी पार्टी कांग्रेस ने राज्य के मुख्यमंत्री मणिक सरकार पर सारदा और रोज वैली चिटफंड कंपनियों से संबंध होने का आरोप लगाया है। कांग्रेस ने दोनों के बीच निकट संबंधों की सीबीआई जांच की मांग भी की है। शुक्रवार को कांग्रेस भवन में विपक्ष के नेता सुदीप रॉय बर्मन ने सारदा चिटफंड घोटाले को लेकर मुख्यमंत्री मणिक सरकार पर आरोपों की झड़ी लगा दी। लोगों की ठगी के लिए सीएम को जिम्मेदार ठहराते हुए उन्होंने कहा कि सरकार के सारदा और रोज वैली चिटफंड कंपनी से संबंध है। आरोप लगाते हुए बर्मन ने कहा कि सीएम और उनके मंत्री इन चिटफंड कंपनियों के कार्यक्रमों में शामिल होकर उनका प्रचार करते थे, जिसकी वजह से भोली भाली जनता ने इन कंपनियों पर विश्वास करते हुए अपनी जमा पूंजी इन ठगी कंपनियों को सौंप दी। उन्होंने कहा कि अगर पश्चिम बंगाल में पूर्व परिवहन मंत्री मदन मित्रा को सारदा समूह से निकटता रखने के लिए सीबीआई जेल भेज सकती है, तो राज्य के मुख्यमंत्री मणिक सरकार की भी सीबीआई जांच होनी चाहिए। उन्होंने कहा वो इस मुद्दे को विधानसभा सत्र के दौरान भी उठा चुके हैं। सुदीप रॉय बर्मन ने सरकार को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि राज्य सरकार चिटफंड कंपनियों द्वारा ठगे गए 160 करोड़ रुपए वापस लाने में नाकाम साबित हुई है। ऐसे में सीबीआई को पूरे मामले की जांच करनी चाहिए। यदि मदन मित्र के क्लोज प्रॉक्सिमिटी रखार जन्य शारदा गोष्ठी साथे ক্লোজ প্রক্সিমিটি রাখার জন্য যদি সিবিআই উনাকে জেরা করে জেরা করার পর গ্রেপ্তার করতে পারে একটা চিটফান্ড সারদা চিটফান্ড কোম্পানির বেলায়, তাহলে রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী মানিক সরকার এতগুলো চিটফান্ড রোজভ্যালি থেকে শুরু করে আমি সবগুলোর নাম বললাম এক্ষুনি কিছুক্ষণ আগে, এইগুলোর মধ্যে উপস্থিত থাকার জন্য কেন মুখ্যমন্ত্রীকে জেরা করা হবে না। अगरतला में आगामी एडीसी चुनावों के लिए लेफ्ट फ्रंट अपनी सभी सहयोगी पार्टियों के साथ चुनावी मैदान में उतरने को तैयार है। 28 सीटों में से 25 सीटों पर सीपीआईएम और बाकी 3 सीटों में प्रत्येक पर आरएसपी, सीपीआई और फॉरवर्ड ब्लॉक चुनाव लड़ेंगी। त्रिपुरा सीपीआईएम स्टेट कमेटी के सचिव बिजनधर ने शुक्रवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बताया कि इस बार के उम्मीदवारों की सूची में 6 नए चेहरे शामिल हुए हैं। उन्होंने पार्टी की उपलब्धियां गिनाते हुए लोगों से वोट करने की अपील की, साथ ही विपक्षी पार्टियों पर भी निशाना साधा। धर ने कहा कि कांग्रेस, आईएनपीटी, ईपीएफटी और बीजेपी, ये सभी पार्टियां धर्म के नाम पर लोगों को विभाजित करने का काम करती हैं। कांग्रेस पर मुख्यमंत्री मणिक सरकार की छवि को बदनाम करने का आरोप लगाते हुए धर ने कहा कि कांग्रेस ये भूल रही है कि सीपीआईएम ने ही सीबीआई को चिटफंड मामले में हस्तक्षेप करने की मांग की थी। धर ने ये भी कहा कि कांग्रेस जितनी भी कोशिश कर ले, लेकिन वो अपने मंसूबों में कामयाब नहीं हो पाएगी और ना ही जनता उनके बहकावे में आने वाली है। যে রোজভ্যালি সহ বিভিন্ন ধরনের যে চিটফান্ড, যখন বামফ্রন্ট সরকার থাকে তখন চিটফান্ড থাকে, যখন বামফ্রন্ট সরকার থাকে না তখন কোনো চিটফান্ড থাকে না, কোনো প্রতারণা নাই। এগুলো পুরনো কথা, এবং বিশেষ করে মুখ্যমন্ত্রীকে মন্ত্রিসভার একজন অন্য একজন সদস্যকে টার্গেট করা হয়েছে সিবিআই, যাতে তাদের তাকে জিজ্ঞাসাবাদ করার জন্য। দাবি আপনারা করুন, আমাদের কোনো আপত্তি নাই। সিবিআই তদন্ত করছে, রাজ্য সরকার ত্রিপুরা রাজ্য সরকারই প্রথম বলেছে সিবিআই দাও। बता दें कि कांग्रेस ने मणिक सरकार पर आरोप लगाया है कि उन्होंने चिटफंड में निवेश के लिए आम लोगों को प्रेरित किया था। राज्य में एडीसी के चुनाव मई की शुरुआत में होने की संभावना है। स्वशासित जिला परिषद निर्वाचन मे मास एक समय अनुष्ठित निर्वाचने वामफ्रंट ঐক্যবদ্ধ ভাবে লড়াই করার সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছে, বরাবরই আমরা তা করে থাকি, এবারেও আমরা তা করব। 28টা আসনে 25টা আসনে আমরা সিপিআইএম লড়ব, আর 3টি আসনে 1টি করে সিপিআই, আরএসপি, ফরওয়ার্ড ব্লক লড়বেন। গতবার যে আসনগুলোতে লড়েছিলেন সেগুলোতেই তারা লড়বেন। ईटानगर के डायरेक्टर हेल्थ सर्विस कॉन्फ्रेंस हॉल में शुक्रवार को मिशन इंद्रधनुष पर राज्य स्तरीय मीडिया एडवोकेसी बैठक का आयोजन किया गया।
इस मिशन का उद्देश्य साल 2020 तक ऐसे सभी बच्चों का टीकाकरण करना है जिन्हें कुछ महत्वपूर्ण बीमारियों से लड़ने के टीके नहीं लगाए गए। बैठक में परिवार कल्याण के ज्वाइंट डायरेक्टर डाइमी रूमी ने जानकारी दी कि अरुणाचल प्रदेश में करीब 14,000 ऐसे बच्चे हैं जिनका टीकाकरण नहीं हुआ है। सभी बच्चों के टीकाकरण के लिए 5 जिलों में फोकस किया जाएगा जिसमें चांगलांग, पूर्वी कामेंग, पूर्वी सियांग, लोहित और ऊपरी सियांग जिले शामिल हैं। उन्होंने बताया कि मिशन इंद्रधनुष के तहत 5 जिलों के बच्चों का टीकाकरण किया जाएगा और साथ ही मिशन और टीकाकरण के महत्व के बारे में जनता को जागरूक भी किया जाएगा। डॉक्टर तागे ताका ने बताया कि इस मिशन के लिए स्टाफ को स्पेशल ट्रेनिंग भी दी जाएगी। बता दें कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय भारत सरकार ने 25 दिसंबर 2014 को मिशन इंद्रधनुष की शुरुआत की थी। इस मिशन के तहत डिप्थीरिया, काली खांसी, टेटनस, पोलियो, टीबी, खसरा और हेपेटाइटिस बी के टीके लगाए जाएंगे। मिशन को सफल बनाने के लिए आशा कार्यकर्ताओं और ग्राम स्तर तक विभिन्न विभागों के अन्य कर्मचारियों का सहयोग भी लिया जाएगा। To get 100% coverage of the immunization of the children of 1 to 2 years age. So this is a very good mission. Now, media is very important, you know. And you know, if I say our Prime Minister Manmohan Singh became Prime Minister, it is because of 100% media cooperation. If I say that, I think I am not wrong. And if I say again, Kejriwal became Chief Minister of Delhi, it is only because of 100% media cooperation. If I say, I think I am not wrong. In the same way, if I say in this Indradhanush, India shall be a successful 100% coverage if media gives 100% participation. That is, even though percentage is very less, in Arunachal Pradesh, it will not take place. It should not take place, I tell you. Because in 1 lakh children, there should be one. And in our entire this Indradhanush mission, we shall not have 1 lakh children. अरुणाचल प्रदेश में प्रीपेड बिजली मीटर के विरोध में ऑल निशी स्टूडेंट यूनियन ने गुरुवार को 12 घंटे के कैपिटल बंद के बाद एक बार फिर 24 घंटे के बंद की धमकी दी है। गुरुवार को हुए बंद की वजह से जनजीवन पूरी तरह अस्त व्यस्त रहा था। शनिवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ऑल निशी स्टूडेंट यूनियन ने राज्य सरकार को धमकी देते हुए कहा कि अगर जल्द ही प्रीपेड बिजली मीटर सिस्टम को नहीं हटाया गया तो इस बार कैपिटल में 24 घंटे का बंद किया जाएगा। हालांकि बंद की तारीख का ऐलान नहीं किया गया है। इसके साथ ही अंसू के अध्यक्ष ब्याबांग जोरम ने राज्य के बिजली मंत्री के इस्तीफे की भी मांग की है। बता दें कि गुरुवार को ऑल निशी स्टूडेंट यूनियन द्वारा बुलाए गए बंद की वजह से कैपिटल की सड़कों पर सन्नाटा पसरा रहा। यातायात व्यवस्था पूरी तरह से बाधित रही। वहीं गुलजार रहने वाले बाजार भी बंद रहे। सुरक्षा के मद्देनजर कई निजी संस्थानों ने भी ऑफिस बंद रखे। हालांकि इस दौरान किसी भी जगह से हिंसक घटना की कोई खबर नहीं आई है। ऑल निशी स्टूडेंट यूनियन ने राज्य सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप लगाया है। यूनियन का आरोप है कि राज्य सरकार की तरफ से उन्हें प्रीपेड बिजली मीटर हटाने का वादा किया गया था, लेकिन बाद में सरकार अपने वादे से पलट गई। इम्फाल में वेतन बढ़ोतरी की मांग को लेकर विलेज डिफेंस फोर्स कर्मियों द्वारा शनिवार को बुलाए गए बंद का कुछ खास असर नहीं दिखा। पुलिस के आगे सभी वीडीएफ कर्मी बेबस नजर आए। वेतन बढ़ोतरी की मांग को लेकर विलेज डिफेंस फोर्स के कर्मियों द्वारा बुलाया गया 24 घंटे का बंद बेअसर रहा। हालांकि कर्मियों ने इम्फाल के इरिल बुंग और सोवुम बुंग इलाके में यातायात को बाधित करने की कोशिश की, लेकिन वो नाकाम रहे। शनिवार सुबह से ही वीडीएफ कर्मियों ने हड़ताल का उल्लंघन करने वाले लोगों को रोकने की कोशिश की और कई वाहनों को भी रोकना चाहा, लेकिन पुलिस के आगे वीडीएफ कर्मियों की एक न चली। मौके पर मौजूद पुलिस वालों ने वीडीएफ कर्मियों के सभी हथियार जब्त कर लिए और यातायात पर कोई प्रभाव नहीं पड़ने दिया। हड़ताल के दौरान सिर्फ सिनेमा हॉल बंद रहे। बता दें कि वीडीएफ कर्मियों की मांग है कि इनकी सैलरी 10,000 की जाए, साथ ही पिछले 13 महीनों की बकाया सैलरी भी इन्हें दी जाए। त्रिपुरा के सिपाही जला जिले से चौंकाने वाला मामला सामने आया है, जहां अवैध तरीके से त्रिपुरा में घुसपैठ करने वाले बांग्लादेश के 4 खुफिया अधिकारियों को लुटेरा समझकर स्थानीय लोगों ने उनकी पिटाई कर दी। हालांकि भारतीय अधिकारियों के हस्तक्षेप के बाद उन्हें बांग्लादेश वापस भेज दिया गया है। पुलिस सूत्रों ने बताया कि त्रिपुरा के सिपाही जला जिले से बोक्सा नगर गाँव के ग्रामीणों ने भारतीय सीमा में घुसे 8 बांग्लादेशी अधिकारियों में से 4 को पकड़कर पीट दिया, जबकि अन्य 4 बांग्लादेशी अधिकारी वापस बांग्लादेश भाग गए। घटना 25 मार्च की है। कथित तौर पर बांग्लादेश के जिला स्तरीय खुफिया अधिकारी नशीले पदार्थ की तलाश में भारतीय सीमा में घुस आए थे। बाद में सीमा सुरक्षा बल ने दोस्ती का कदम बढ़ाते हुए बांग्लादेशी अधिकारियों को ग्रामीणों से छुड़ाया और उन अधिकारियों को बॉर्डर बांग्लादेश गार्ड्स को सौंप दिया।
त्रिपुरा के 856 किलोमीटर की सीमा बांग्लादेश से लगी हुई है, जिसके काफी हिस्से पर बाढ़ नहीं लगी है, जिसकी वजह से कई बार ऐसे मामले सामने आते रहते हैं। तीन बार एवरेस्ट पर फतेह कर चुकी अरुणाचल प्रदेश की अंशु जैमसंपा एक बार फिर दुनिया की सबसे ऊंची चोटी पर चढ़ने को तैयार है। लोगों को ब्रेस्ट कैंसर के प्रति जागरूक करने के उद्देश्य से अंशु ने ये फैसला लिया है। अंशु की यात्रा 4 अप्रैल से शुरू होगी। अरुणाचल प्रदेश की रहने वाली अंशु जैमसंपा चौथी बार माउंट एवरेस्ट की चोटी पर चढ़ने जा रही है। इस बार कैटापोल्ट नामक कंपनी अंशु के लिए एवरेस्ट अगेन नाम से क्राउड फंडिंग का आयोजन कर रही है। क्राउड फंडिंग के जरिए आम जनता अंशु की यात्रा के लिए पैसे देकर उनकी सहायता कर सकती है। अंशु की यात्रा मई के आखिरी हफ्ते तक समाप्त होने का अनुमान है। नई दिल्ली के अरुणाचल हाउस में मीडिया कर्मियों से बात करते हुए अंशु ने बताया कि वो लोगों को स्तन कैंसर के प्रति जागरूक करना चाहती है। उन्होंने कहा कि ये बीमारी उनके दिल के बेहद ही करीब है, क्योंकि इसी बीमारी के चलते उन्होंने अपनी माँ को खोया था। अरुणाचल प्रदेश के पूर्व राज्यपाल जे सिंह ने अंशु के साहस की सराहना की और उन्हें शुभकामनाएं भी दी। उन्होंने अरुणाचल प्रदेश को साहसिक खेलों के सोने की खान भी बताया। उनको हम सब की ये शुभकामनाएं हैं और वो कामयाब होंगी। उनकी अपनी जो मानसिक शक्ति है वो ही उनको कामयाब करेगी। फिजिकल फिटनेस तो ज़रूरी है, लेकिन आखिर जाके मानसिक ताकत जो है वो ही आपको मंजिल तक ले जाती है। इसके साथ ही अंशु के एक समर्थक सीएस छालम ने उनकी यात्रा के लिए 10,00,000 रुपए का योगदान दिया है। अंशु की यात्रा के लिए क्राउड फंडिंग आयोजित कर रही कैटापुल्ट कंपनी के फाउंडर सतीश कटारिया ने बताया कि ये पूरी यात्रा 8,848 मीटर की है और लोग प्रत्येक मीटर के लिए 399 रुपए का योगदान कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि उनकी कंपनी हमेशा ये कोशिश करती है कि साहसी और कुछ कर दिखाने की चाह रखने वालों की मदद की जाए, इसलिए वो अंशु का साथ दे रहे हैं। So I think the whole idea of crowdfunding is to be able to connect people like Anshu who are looking out for building world records and are driven by their passion and spirit to be able to connect with a lot of other people who want to be part of that journey. So that is what we at Catapult are trying to do, and trying to bring a lot more communities together who can now own this journey. So what we are doing is we have broken the whole journey, which is about 8,850 meters, into we are giving people an opportunity to sponsor each meter, and each meter can be sponsored at a rate of just 400 rupees. So what will happen is that anyone with just 400 rupees can actually be part of the journey and can help Anshu to ride the Mount Everest. And not only that, people will also be able to get some very unique mementos which will be part of the journey. For example, Anshu will personally hold your placard, your name, when she's atop the Mount Everest as a thank you note to you. And that is something which an adventure freak would just love to have. So that's the way we are trying to bring together people to help and support Anshu. त्रिपुरा में रविंद्र सेंटेनरी हॉल में शुक्रवार से 5 दिनों तक चलने वाले नॉर्थ ईस्ट नेशनल सर्विस स्कीम फेस्टिवल की शुरुआत हो गई है। फेस्ट का आयोजन केंद्रीय और राज्य के युवा और खेल मामलों के विभाग ने संयुक्त रूप से किया है। 5 दिनों तक चलने वाले नॉर्थ ईस्ट नेशनल सर्विस स्कीम फेस्टिवल का उद्घाटन राज्य के मुख्यमंत्री मणिक सरकार ने खेल मंत्री शहीद चौधरी और TTAADC के CEO रंजीत देव वर्मा की उपस्थिति में किया। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मणिक सरकार ने कहा कि फेस के जरिए नॉर्थ ईस्ट के विभिन्न राज्यों से आने वाले NSS वॉलंटियर्स को मंच प्रदान किया जाता है, जिसके जरिए वो अपने आइडिया सामने रख सकते हैं। इससे पूर्वोत्तर के युवाओं को और करीब लाया जा सकता है, जो भारत विरोधी अलगाववादी ताकतों से लड़ने में मदद करेगा। इस दौरान सरकार ने राष्ट्र की प्रगति के लिए सभी धार्मिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक मतभेदों को दूर करके एक साथ आगे बढ़ने की बात पर बल दिया। उन्होंने कहा कि इसके लिए युवा अहम भूमिका निभा सकते हैं। इस दौरान फेस्ट में विभिन्न जनजातियों ने रंगारंग कार्यक्रमों की सुंदर प्रस्तुति भी दी। साथ ही युवाओं को प्रेरित करने वाले कई कार्यक्रमों का भी आयोजन किया गया। साथ ही इस दौरान पूर्वोत्तर राज्यों से आए NSS वॉलंटियर्स ने एक रैली भी निकाली, जिसमें 1500 से ज्यादा वॉलंटियर्स ने हिस्सा लिया था।
5 दिनों तक चलने वाले फेस्ट में कई सेमिनार और सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन किया जाएगा। इट इज गोइंग टू प्रोवाइड यू एन अपॉर्चुनिटी टू नो ईच अदर, नो ईच अदर्स कल्चरल ट्रेडिशन, फूड हैबिट, ड्रेस, लैंग्वेज, बिहेवियर, एटीट्यूड। During these 5 days, while you will be here, remaining in a particular common center, you will get the grand opportunity of exchange your experiences. This will heighten your experience. Who have come from other parts of Northeast region and who are participating on behalf of Tripura. This is very, very important. This will, in turn, strengthen the bond of brotherhood and friendship. I'm Mikhalia, and we are very happy to be here in this Northeast NSS festival. It's very nice. We meet different people among the Northeast from different state, and it really helps us to meet different people, to know about them, and also it develops the unity. ईटानगर के टाउन बैप्टिस्ट चर्च में रविवार को पाम संडे मनाया गया। इस दौरान विशेष प्रार्थना की गई और जुलूस भी निकाला गया। रविवार के सुबह से ही मसीही समुदाय ने प्रभु यीशु की विशेष प्रार्थना की। वहीं टाउन बैप्टिस्ट चर्च के सदस्यों ने चर्च से लेकर इंदिरा गांधी पार्क तक जुलूस निकाला। मसीही समुदाय के पवित्र सप्ताह लेंट के दौरान रविवार को पाम संडे यानी खजूर पर्व पर मसीहियों ने खजूर की डालियों से यीशु का स्वागत किया। टाउन बैप्टिस्ट चर्च से मसीही समुदाय के लोग खजूर की डाली लेकर निकले और शहर के कई इलाकों का भ्रमण किया। ये प्रार्थना अगले 3 दिनों तक शाम 4 से 8 बजे तक होगी और आगामी गुरुवार को चर्च में विशेष प्रार्थना सभा भी रखी गई है। इस हफ्ते के शुक्रवार को गुड फ्राइडे मनाया जाएगा। गुड फ्राइडे के अवसर पर शनिवार की रात 11 बजे विशेष प्रार्थना और रविवार की सुबह 6:30 बजे प्रार्थना सभा व बाइबल पाठ का आयोजन किया जाएगा। टाउन बैप्टिस्ट चर्च के पादरी लीखा लोमा ने बताया कि जगत कल्याण को प्रभु यीशु के क्रूस पर चढ़ने के युवा राजा के रूप में अनुयायियों ने उनका भव्य स्वागत किया था। इसकी स्मृति में हर साल गिरजाघरों में पाल्म संडे के रूप में विशेष प्रार्थना सभा और शोभा यात्रा निकाली जाती है। तो इसी में आज हम लोग एक साथ मिल करके ये होल देश हमारा जितना स्टेट में हो या नेशन में हो, आज का दिन में परमेश्वर का ये एक पम संडे, जो पम लीव्स उसको यरूशलेम बिछा करके आदमी उसको स्वागत किया है और उसी का पम लीव्स का नाम को ले करके अभी पम संडे हम लोग का सेलिब्रेशन कर रहा है। तो इसीलिए सारे हमारा स्टेट को, नेशन को और जितना हमारा यहाँ आदमी है, ये हम अपील करता है परमेश्वर यीशु मसीह को एक राजा का रूप से हम लोग उसको स्वीकार करना है, विश्वास करना है। वो ही इज नॉट ओनली किंग, ही इज द क्रिएटर and he is a supreme power and he is above everything. So इसीलिए हम लोग आज यहाँ एकता हो करके परमेश्वर को स्तुति आराधना कर रहा है। ईटानगर के इंदिरा गांधी पार्क में शनिवार से राष्ट्रीय स्तरीय पुस्तक मेले की शुरुआत हो गई है। डिप्टी कमिश्नर मीजे कामकी ने मेले का उद्घाटन किया। राष्ट्रीय स्तर पुस्तक मेले का आयोजन नेशनल बुक ट्रस्ट द्वारा किया गया है। इसमें अरुणाचल प्रदेश के पब्लिशर्स सहित भारत के सभी हिस्सों से पब्लिशर्स ने हिस्सा लिया है। उद्घाटन समारोह में डिप्टी कमिश्नर मीजे कामकी ने राज्य के लोगों और छात्रों से पुस्तकें पढ़ने की अपील की। एनबीटी की सराहना करते हुए मीजे कामकी ने कहा कि एनबीटी राज्य में पुस्तक मेले और पुस्तक साहित्यिक कार्यक्रमों को बढ़ावा देने का काम कर रही है। उद्घाटन समारोह में कई स्कूलों से छात्रों ने हिस्सा लिया था। Highly authentic, authoritative, specialized books on the subjects, which are authority itself on particular subjects, which will help you and shape your thinking and understanding and perception and the knowledge of your particular subjects that is going to influence your life for days to come and which will make you good men and women, better prepared for your future, your competitiveness and sharpen your competitive edge. मणिपुर में रविवार को नोवे मेगा मैराथन 2015 का आयोजन किया गया। मैराथन में करीब 2500 एथलीट्स ने दौड़ लगाई।
यूनाइटेड पीपल्स फ्रंट इम्फाल ने मणिपुर के एथलेटिक्स एसोसिएशन के सहयोग से मणिपुर मेगा मैराथन का आयोजन किया था। राज्य के निर्माण मंत्री डॉक्टर के एच रतन कुमार सिंह ने हरी झंडी दिखाकर एथलीट्स को रवाना किया। रेस की शुरुआत इम्फाल के खुमान लांपक मेन स्टेडियम से हुई थी। मणिपुर को एक स्वच्छ जगह बनाने के लिए हर साल मेगा मैराथन दौड़ का आयोजन किया जाता है। इस बार की मेगा मैराथन करीब 21.5 किलोमीटर लंबी थी, जिसमें 2,500 एथलीट्स ने भाग लिया था। Today I am very interested in the Sky and Summer Marathon. खबरों के इस अंक में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।